नमस्कार आप सभी का स्वागत है मेरे एक नए ब्लॉग में। इस ब्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि कैसे हम अजवाइन नमक और ये हमने कपूर लिया है जो हम पूजा में यूज करते हैं। ये कॉटन का कपड़ा लिया है जिसकी मदद से हम बच्चे की छाती का सेक करेंगे। आज मैं इसमें शेयर करूंगी कि जब बच्चे बीमार हो जाते हैं तो जो कफ है वो फेफड़ों में जमा हो जाता है और जिसकी वजह से बच्चे बार बार खांसी करने लग जाते हैं। तो इसमें मैं बताऊंगी कि अजवाइन नमक और कपूर की मदद से हम कैसे बच्चे को आराम दिलवाएं और जो कफ छाती में जमा है उसको बाहर निकालें। जैसे कि आप सभी को पता है कि अजवाइन में थाइमोल नाम का एक तत्व पाया जाता है जो बच्चों को सर्दी खांसी में सबसे ज़्यादा लाभ पहुंचाता है। अगर आपका बच्चा भी सर्दी और खांसी से परेशान है तो सबसे पहले कुछ मिनट के लिए तवा या कोई भारी बर्तन गर्म कर लें और फिर ये तवा लिया मैंने जो कि ये गर्म होना रख दिया है। अब हम एक कपड़े के ऊपर ये कॉटन का कपड़ा लिया है मैंने, इसको ये कपड़ा साफ होना चाहिए क्योंकि बच्चे के मामले में हम लापरवाही नहीं बरत सकते। इसमें हमने 2 चम्मच अजवाइन ली है, एक चम्मच यहाँ पे मैंने नमक लिया है और ये कपूर है जो हम पूजा में यूज करते हैं वो ली है मैंने यहाँ पे। इसको तोड़ लेना है और इसमें मिक्स कर लेना है। अब हमने इसको रख लिया है। अब हम इसको उठा के एक पोटली बना लेंगे इस तरह से और हम इसको बांध लेंगे। ये पोटली हमें बिल्कुल ऐसे टाइट नहीं करनी है, इसको लूज ही रखना है ताकि हम बच्चे की चेस्ट पे जब रखें तो इतनी लूज रहे। अब हमने इसको बांध लिया है इस तरह से। अब हम इसको गरम कर लेंगे। तवा मेरा गरम है, देख लीजिए आप। ये हमने इसको हिला के पूरी अजवाइन नमक और कपूर को अच्छे से अंदर तक गर्म कर लिया है, इसको हिला के। अब हमें ये देखना है कि ज़्यादा गर्म ना हो ताकि बच्चे की स्किन बहुत सॉफ्ट होती है तो उसको हीट ना करे। इसको बहुत हल्का सा रखना है और अपने यहाँ टच करके देख लेना है। अगर यहाँ पे नॉर्मल लग रही है तो ही बच्चे की चेस्ट पे रखना, अदरवाइज इसको थोड़ा ठंडा होने दें। अब ये नॉर्मल है बिल्कुल। अब हम बच्चे की शिकाई करेंगे इससे। अब हमें इसकी शिकाई करनी है अच्छे से। अब हमने इधर से अच्छे से शिकाई कर ली है। अब हम ये हमने अच्छे से शिकाई कर ली है। ये बहुत ही फायदेमंद है। इससे क्या होगा कि ये गर्म होके और जो चेस्ट में जो बलगम जमा हुआ है वो निकल के पोटी के थ्रू बाहर आ जाएगा और बच्चे को आराम आएगा जिससे कि बहुत अच्छी नींद लेगा और थोड़ा आराम रिलैक्स फील करेगा बच्चा। थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब।